ये एक साइलेंट किलर है। ये आपको OSA यानी ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप एपनिया की तरफ लेके जा सकते हैं, जो कि आपके लिए बहुत खतरनाक साबित हो सकता है। आपको कार्डियोवैस्कुलर डिजीजेस, आपको हाइपरटेंशन, आपको डायबिटीज, आपको यानी उन हार्ट फेलियर की तरफ लेके जा सकता है। तो लिहाजा कोशिश करें स्नोरिंग से खुद को बचाएं। स्नोरिंग की मैनेजमेंट यही है कि अपने स्लीप पोजीशन को बेहतर बनाएं। कोशिश करें अपने फिजिशियन से राब्ता रखिए और कोशिश इस बात की करें कि यानी वो डिवाइसेस जो आपके स्लीप को बेहतर बनाए वो यूज करें, और ऑक्सीजन की यानी जितनी भी कंप्रेशन के जरिए आपकी बॉडी को डिमांड है वो ऑक्सीजन आपको मिलना चाहिए, ताकि आप स्नोरिंग से बच सकें।